हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम एक बोट नेक का न्यू डिजाइन बनाना सीखेंगे। बट गाइस उसके पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और गाइस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम वीडियो को तब शुरू करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे ब्लाउज का लंबाई 13 लिया है। शोल्डर और आर्म होल दोनों मैंने यहाँ पे 5.5 लिया है। ब्लाउज का चेस्ट का चौड़ाई मैंने यहाँ पे 8.5 और 2 इंच एक्स्ट्रा लिया है। मैं यहाँ पे गले की चौड़ाई 3 इंच ले रही हूँ और गले की लंबाई मैं यहाँ पे नीचे से 3 इंच ले रही हूँ। अब मैं यहाँ पे एक बॉक्स बना लूंगी। अब गाइस इस पर मैं इसको बोट नेक का शेप दे दूंगी। तो देखिए अब गले की टोटल लंबाई मैं यहाँ पे 9.5 इंच ले रही हूँ और देखिए मैं यहाँ से 3 इंच ले रही हूँ। अब यहाँ पे भी हम एक बॉक्स बना लेंगे। अब गाइस देखिए मैं इस पर किस तरह का डिजाइन का शेप बना रही हूँ। तो देखिए गाइस मैंने इस पर शेप बना लिया है। अब मैं इसको अच्छे से कटिंग कर लूंगी। तो देखिए गाइस मैंने यहाँ पे अस्तर वाले पार्ट की कटिंग कर ली है। मैं मेन फैब्रिक की भी कटिंग कर लूंगी। तो देखिए गाइस मैंने यहाँ पे दोनों ही पार्ट की कटिंग बहुत अच्छे से कर ली है। तो चलिए गाइस मैं आपको अब स्टिच करके दिखाती हूँ।
देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे ब्लाउज को कंप्लीट कर लिया है। तो देखिए गाइस, हमारा ये बोट नेक ब्लाउज का डिजाइन कितना ज्यादा प्यारा लग रहा है। तो गाइस, अगर आप लोग को आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और राम राम।